الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم باب ما يقرأ بعد التكبير عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة إسكاتة فقلت بأبي أنت وأمي يا رسول الله إسكاتك بين التكبير وبين القراءة ما تقول قال أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد متفق عليه بزرگو اور بھائیو آج کا باب ہے تکبیر تحریمہ کے بعد آدمی کو کیا پڑھنا چاہیے ما یقرأ بعد التکبیر نماز کی صفت کا بیان چل رہا ہے اس کے مختلف ابواب ہیں ان میں سے ایک باب یہ ہے کہ جب آدمی تکبیر تحریمہ کہہ کر فارغ ہو جاتا ہے تو سورہ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ سے پہلے درمیان میں کچھ پڑھنا ہے یا نہیں اور اگر پڑھنا ہے تو کیا پڑھنا چاہیے اس سلسلے کی یہ روایات ہیں بنیادی طور پر یاد رکھیے کہ چار بڑے اماموں میں سے ایک امام حضرت امام مالک علیہ الرحمہ کے یہاں تکبیر تحریمہ کے بعد سورہ فاتحہ سے پہلے کوئی ذکر مسنون نہیں لفظوں کو تولنا کوئی ذکر مسنون نہیں ہے پڑھ لے تو نماز ہو جائے گی سنت نہیں مانتے ان کی رائے یہ ہے بقیہ تین بڑے امام حضرت امام شافعی حضرت امام احمد حضرت امام ابو حنیفہ رحمہم اللہ ان سب کی رائے یہ ہے کہ تکبیر تحریمہ کے بعد سورہ فاتحہ سے پہلے کوئی نہ کوئی ذکر مسنون ہے پھر ان میں آپس میں تھوڑا سا اختلاف کہ کون سا ذکر ہے تکبیر تحریمہ کے بعد تلاوت سے پہلے کیا پڑھنا پڑھنا تو ہے لیکن کیا پڑھیں اور یہ ان کا اپنا اختلاف اپنی وجہ سے نہیں ہے روایات کے اختلاف کی وجہ سے اور یاد رکھنا چاہیے کہ اکثر مسائل میں ائمہ حضرات کے درمیان جو اختلاف ہوا ہے وہ روایات کے اختلاف کی وجہ سے کہ اس سلسلے کی روایات مختلف ہیں تو مختلف رائے قائم ہو گئی لہذا ائمہ حضرات کو لان تان کرنا کہ انہوں نے دین کو بگاڑ دیا اختلافات پیدا کر دیے یہ بری بات ہے ان کے سامنے روایات مختلف آئی تو مختلف ذہن بنے چنانچہ یاد رکھیے ہمارے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تکبیر تحریمہ کے بعد سورہ فاتحہ سے پہلے سبحانک اللہم جس کو ہم پڑھتے ہیں اصطلاحی اعتبار سے اس کو ثنا کہتے ہیں یہ پڑھنا افضل ہے اس کے علاوہ جو دوسرے اذکار آئے ہوئے ہیں حدیث میں بھی آپ دیکھیں گے وہ پڑھنے بھی جائز ہیں لیکن یہ پڑھنا افضل ہے سبحانک اللہم یہ پڑھنا افضل ہے اس کے علاوہ اور باب میں تین روایتیں آ رہی ہیں دعائیں مختلف آ رہی ہیں ان کا پڑھنا بھی حضرت کے یہاں جائز ہے لیکن بہتر یہ ہے کہ سبحانک اللہم پڑھے حضرت امام شافعی علیہ الرحمہ ان کی رائے یہ ہے کہ تکبیر تحریمہ کے بعد دعائے توجیہ
इन्नी वज्जह तु वजही अलिल्लज़ी फ़तरा समावात, इसको दुआए तौजीह कहते हैं। ये पढ़ना बेहतर और अफजल है अगर इसके अलावा कोई सुबहानक अल्लाहुम्मा या अल्लाहुम्मा बाईद जो पहली रिवायत आ रही इनको पढ़े तो भी ठीक है। तो इससे मालूम हुआ कि जो इख्तिलाफ हो रहा है वो कोई बहुत शिद्दत का नहीं है, बेहतर और गैर बेहतर का है, औला और गैर औला का। बेहतर क्या है? तो हमारे हजरत की राय यह है कि सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक जो हम पढ़ते रहते हैं इसका पढ़ना बेहतर है। अगर कोई ये वाली पढ़े जो पहली हदीस में आ रही है तो भी गुंजाइश है, एक और अगली हदीस में एक दुआ आ रही है वो पढ़े तो भी ठीक है, बेहतर ये है। अब सिर्फ एक बात समझनी है कि हजरत ने इस दुआ को अफजल क्यों माना, जब हदीसों में दो दुआएं और आई हुई हैं उनके मुकाबले में हजरत इमाम आजम इसको बेहतर क्यों मानते हैं? कोई तो वजह होगी, आदमी जब राय कायम करता है तो उसके पीछे दलील होती है। तो हजरत ने ही राय कायम की कि वो पढ़ना भी जायज़ है लेकिन उनके मुकाबले में ये पढ़ना ज़्यादा बेहतर। क्या दलील है? मुख्तलिफ़ दलीलें हैं, उनमें से एक बुनियादी दलील ये है कि कुरान हकीम में जो हुक्म अल्लाह ताला की तरफ से आया हुआ है ये दुआ उसके ज़्यादा मुआफिक है। हम उसको इल्मी और इस्तिलाही एतबार से कहते हैं कि ये दुआ अवफक बिल कुरान है, कुरान के अल्फाज के ज़्यादा मुआफिक है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका हीन तकूम, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका हीन तकूम। कुरान करीम की आयत आप पढ़ते होंगे, ये गुजरते होंगे इस आयत के पास, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं अपने रब की तस्बीह बयान करो हम्द के साथ, यानी उसमें सुबहानअल्लाह भी हो अल्हम्दुलिल्लाह भी हो। कब? हीन तकूम, जब आप खड़े होते हैं अल्लाह के सामने। तो नमाज में भी तो अल्लाह के सामने खड़ा हुआ जा रहा है और अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं जब मेरे सामने खड़े हो तो सब्बिह बिहम्दिक हम्द के साथ तस्बीह बयान करो और सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, इसमें दोनों बातें पाएगी। देख रहे हैं आप, सुबहान ये सब्बिह हो गया, व बिहम्दिक इसमें हम्द पाएगी। तो अल्लाह ताला ने दो चीज़ों का हुक्म फरमाया कि जब मेरे सामने खड़े हो तो तस्बीह बयान करो हम्द बयान करो और सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका में दोनों बातें पाई जाती हैं। इसलिए हमारे हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा ने फरमाया ये दुआ अवफक बिल कुरान है, इसलिए ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा एक वजह तरजीह, एक और दूसरी दलील ये है कि जो दूसरी दुआएं आ रही हैं उनके बारे में हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का ये बयान मौजूद है नसई शरीफ में कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दुआओं को नवाफिल और तहज्जुद में पढ़ते थे। सुबहानक अल्लाहुम्मा के बारे में ये वज़ाहत नहीं है लेकिन उन दुआओं के बारे में अल्लाहुम्मा बाईद बैनी व बैन खताया, पहली हदीस में जो दुआ आ रही वो, एक और अगले सफ़े पर दुआ आ रही है लंबी, इन दुआओं के बारे में हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से वाज़ह बयान मौजूद है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दुआओं को नवाफिल में और रात की तहज्जुद में पढ़ा करते थे। इसे मालूम हुआ कि वो तहज्जुद के लिए ख़ास हैं और उनके मज़मून से आप देखेंगे कि ऐसा महसूस होता है। और ये दुआ ये फ़राइज़ के लिए, इसलिए हजरत इमाम आज़म ने इसको पसंद फरमाया। एक तीसरी दलील है, वो भी काफ़ी मजबूत दलील है, कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हिदायत मौजूद है कि जब तुम में से कोई आदमी फ़र्ज़ नमाज जमात के साथ पढ़ा है, नमाज पढ़ा रहा है, इदा अम्म अहदुकुम, जब तुम में से कोई आदमी इमामत करे तो हल्की नमाज पढ़ाए, तख़फ़ीफ़ फ़िस्सला जिसको कहते हैं, नमाज हल्की पढ़ाने का हुक्म है। और ये जो आगे रिवायत आ रही हैं तकरीबन एक एक सफ़े की दुआएँ हैं, अब अगर इमाम एक सफ़े की दुआ को पढ़ेगा तो मुक्तदियों के लिए भारी पड़ेगा, जबकि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत ये मौजूद है कि जब तुम में से कोई नमाज पढ़ाए तो हल्की पढ़ाए। और पहले आप सुन चुके हैं खुद पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका बहुत ख्याल फरमाते थे, आपने इरशाद फरमाया कभी मेरा इरादा होता है कि नमाज तवील करूँ लंबी पढ़ाऊँ लेकिन किसी बच्चे का रोना सुनता हूँ तो नमाज हल्की कर देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी माँ फितने में पड़े, उसकी माँ को उलझन हो, इसलिए मैं हल्की नमाज करता हूँ। और बाकायदा हिदायत दी आपने जब तुम में से कोई इमामत करे तो हल्की नमाज पढ़ाए। और वो दुआएं लंबी लंबी हैं, अभी आप देखेंगे काफ़ी लंबी लंबी दुआएं, अगर उनको आदमी पढ़ेगा तो तख़फ़ीफ़ का जो हुक्म है उसके खिलाफ है। हिदायत यह है कि नमाज मुख्तसर होनी चाहिए,
इसलिए हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इस छोटी दुआ को पसंद फरमाया, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, तीन जुमले हैं और वो लंबी दुआ है। हाँ, आदमी मुनफरिद है, अकेला नमाज पढ़ रहा है, नफिल नमाज पढ़ रहा है, तहज्जुद पढ़ रहा है, अवाबीन पढ़ रहा है, तो जितना जी चाहे पढ़े, फल युतविल माशा, जितनी लंबी चाहे नमाज पढ़े, तो इन दुआओं को भी पढ़े, कोई हर्ज नहीं है। इन दुआओं को पढ़ना ही चाहिए अगर याद भी हो। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि अव्वल तो हमारी भी जबान से वाकिफ नहीं होते, अक्सर तो ऐसे हैं, और जो थोड़े बहुत वाकिफ होते हैं, रट के अगर याद भी कर लें तो माना का इस्तेदार नहीं होता, रटी हुई तोते की जबान चलती है, पढ़ लेते हैं। ये तो उन लोगों के लिए हैं जो कादिरुल कलाम हैं, एक एक लफ्ज़ की गहराई तक वो पहुँचते हैं। तो देखेंगे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं किस कदर मुअस्सिर हैं, सरापा इज्ज़ और नियाज। अल्लाह के हुजूर में ऐसे बात कर रहे हैं जैसे अल्लाह सामने हो, और होता ही अल्लाह। तो हदीस जिब्राइल में यही तो तकाज़ा रखा गया, जब तुम में से कोई आदमी इबादत करे तो इस तरह इबादत करे गोया के अल्लाह उसके सामने। यह इस्तेज़ार होने चाहिए, यह मुतालबा है, पहला मुतालबा ये। अगर ऐसा ना हो तो यूं तो तसव्वुर करे कि मैं अल्लाह के सामने हूं, यह तो तसव्वुर करे, लेकिन पहला मुतालबा यह है कि इस तरह इबादत करो गोया के तुम अल्लाह को देख रहे हो, यानी अल्लाह तुम्हारे सामने। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन दुआओं को जब आप देखेंगे तो किस कदर इनमें आजिज़ी भरी हुई है, किस कदर तवाज़ो के साथ अल्लाह से मांग रहे हैं। वो अपनी जगह पर एक हिदायत अभी तर्जमे में अर्ज़ करेंगे इंशाअल्लाह। तो बुनियादी तौर पर मसला याद रखना है कि हदीसों में जितनी दुआएं आई हुई हैं तकबीर तहरीमा के बाद, मसले के एतबार से उन सब का पढ़ना जायज़ है, कोई भी दुआ पढ़ी जा सकती है। अलबत्ता हमारे इमाम ने पसंद फरमाया सुबहानकल्लाहुम्मा, और पसंद होने की ये वजूहत जो मैंने अर्ज़ की कि वो कुरान के ज़्यादा मुआफिक है, मुख्तसर है, पैगंबर की हिदायत एक मुख्तसर होनी चाहिए। और एक और वजह भी है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपके मुसल्ले पर जो इमामत करने वाले हजरात हैं, सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्, इन सब के बारे में सराहतन मौजूद है कि ये हजरात सुबहानकल्लाहुम्मा ही पढ़ते थे। और नबी की हिदायत मौजूद है कि तुम्हारे लिए मेरी सुन्नत, मेरा तरीक़ा और मेरे खुलाफा का तरीक़ा लाजिम है, उसको पकड़ो। और खुलाफा का तरीक़ा ये मालूम हो रहा सीरत से कि उन हजरात ने अपनी अपनी नमाजों में सुबहानकल्लाहुम्मा को ही पढ़ा है, इसलिए वो पढ़नी चाहिए। अब नफिल पढ़ रहे हैं, आप शौक़ से पढ़ें, इन दुआओं को भी याद करें, पढ़नी चाहिए कभी इस्तेज़ार हो। दूसरा मसला याद रखो ज़िमनन, ये जो सुबहानकल्लाहुम्मा या इसके अलावा कोई और दुआ हम पढ़ते हैं, ये वाजिब और फ़र्ज़ नहीं है। तकबीर तहरीमा कहकर आप नमाज में दाखिल हुए, उसके बाद सुबहानकल्लाहुम्मा पढ़ते हैं, ये पढ़ना वाजिब और फ़र्ज़ नहीं है, सुन्नत है, पढ़नी ही चाहिए। लेकिन कुछ मौके ऐसे आते हैं जहाँ पढ़ने की गुंजाइश नहीं, उसको समझना है। सुन्नत होने का ये मतलब नहीं है कि छोड़ो, पढ़नी तो है ही, लेकिन कुछ मौके ऐसे आते हैं जहाँ सुन्नत को तर्क करना पड़ता है। एक मिसाल दूँ, इमाम ने तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू कर दी और सूरह फातिहा की तिलावत चल रही है, एक आदमी वजू करके आ रहा है, उसने कहा अल्लाहु अकबर, अब हुक्म यह है कि वो सुबहानकल्लाहुम्मा ना पढ़े। क्यों नहीं पढ़ेगा साहब? सुबहानकल्लाहुम्मा पढ़ना सुन्नत है, और उसने जो सूरह फातिहा शुरू की है उसका सुनना वाजिब है। अब सुन्नत में मशगूल होकर वाजिब को ना छोड़े, ये मसला है। या कोई और तकाजा हो, एमरजेंसी हो, मसलन आदमी बीमार है, ज़्यादा देर नहीं खड़ा रह सकता, या कोई जल्दबाजी है, उसको ट्रेन आ रही है प्लेटफार्म पर, उसको नमाज पढ़नी है, तो इस इन मौके पर सुबहानकल्लाहुम्मा का छोड़ दे और आगे पढ़े, नमाज हो गई। तो मसअला का जानना बेहतर ज़रूरी है। यूं आम हालात में सुबहानकल्लाहुम्मा या इसके अलावा कोई दुआ वो तकबीर तहरीमा के बाद पढ़नी चाहिए, लेकिन अगर ऐसा मौका आ जाए तो आदमी छोड़ सकता है, ये जहन में तो मालूम रहनी चाहिए। वरना तो हमारे लिए क्या होता है, मसाइल से वाकफियत नहीं होती, हर हर चीज़ को पढ़ेंगे, देर हो रही है, दिल लग नहीं रहा, ट्रेन आ गई, सीटी मार रही, भागो। उससे बेहतर एक नमाज को शॉर्ट करो, जिन जिन चीज़ों को छोड़ने की गुंजाइश उनको छोड़ दो, इत्मीनान से नमाज पढ़ लो, जिन चीज़ों को निकाला जा सकता है उनको निकालो। तो इसलिए मैंने ये मसला अर्ज़ किया, लेकिन इससे गलत फ़ायदा ना उठाना कि आज के बाद से सुबहानकल्लाह की छुट्टी, मौलाना ने मसला बता दिया। तो सुबहानकल्लाह पढ़ना सुन्नत है आम हालात में और पढ़ना ही चाहिए, लेकिन कभी कोई ऐसा तकाजा हो तो आदमी इसको छोड़ सकता है, ये मतलब होता है उसका, आम हालात में पढ़नी है। अब पहली हदीस का तर्जमा देखिए,
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسکت بین التکبیر و بین القراءۃ اسکاتۃ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ اور قراءت کے درمیان تھوڑی دیر سکوت اختیار کرتے، خاموشی اختیار کرتے، اللہ اکبر کہا، اب کوئی آواز نہیں آتی تھی تھوڑی دیر، اس کے بعد سورہ فاتحہ شروع ہوتی، پھر کوئی سورت شروع ہوتی جیسے آج کل ہمارے ائمہ حضرات کرتے ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ سبحانک اللہم یا نماز میں اور جو دعائیں ہیں وہ خاموشی کے ساتھ پڑھی جائیں گی، ان کو جہرن نہیں پڑھیں گے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آواز سے نہیں پڑھتے تھے، سرن پڑھتے تھے. تبھی تو ابو ہریرہ نے یہ بیان دیا کہ اللہ کے نبی آپ تکبیر تحریمہ اور قرات کے درمیان تھوڑا سا سکوت اختیار کرتے ہیں، اس میں آپ پڑھتے ہیں کہ نہیں، پڑھتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ یہ ابو ہریرہ نے سوال کیا. تو اس سے معلوم ہوا کہ جتنی دعائیں نماز میں ہیں، جتنی تسبیحات ہیں، وہ سب سرن ہیں. چنانچہ آپ رکوع میں جاتے ہیں تو سبحان ربی العظیم، سجدے میں جاتے ہیں تو سبحان ربی الاعلیٰ، سجدے سے اٹھتے ہیں درمیان میں، پہلے دوسرے سجدے سے پہلے وہاں بھی ایک دعا ہے، رکوع سے اٹھتے ہیں تو وہاں بھی ایک دعا ہے، یہ سب سرن ہے. کیوں؟ قرآن کریم میں یہی ہدایت ہے، ادعوا ربکم تضرعا وخفیۃ، اپنے رب کو گریہ زاری کے ساتھ رو رو کر پکارو اور آہستہ پکارو، خفیہ. تو نماز اس کا اعلیٰ محل ہے کہ وہاں سرن اللہ کی دعائیں کرنی ہیں، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے. تو حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر اور تکبیر قراءت کے درمیان تھوڑی دیر خاموش رہتے. میں نے عرض کیا بی ابی انت و امی یا رسول اللہ، اے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اس کا تک بین التکبیری و بین القراءت ما تقول، یہ اس کا تک ظرف ہے، کچھ اہل علم تشریف فرما ان کے لیے عرض کر رہا ہوں. تو حضرت ابو ہریرہ عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تکبیر تحریمہ اور قراءت کے درمیان آپ کا خاموش رہنا، اس میں آپ کیا پڑھتے ہیں؟ اس وقفے میں آپ کیا ذکر کرتے ہیں؟ تو حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً ارشاد فرمایا، اقول، میں یہ دعا پڑھتا ہوں جو آپ کے سامنے آ رہی ہے، اقول، میں پڑھتا ہوں یہ دعا جو آ رہی ہے. دعا کے الفاظ دیکھیے، اللہم باعد بینی و بین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس، اللہم اغسل خطایا بالماء والثلج والبرد. متفق علی، بخاری مسلم کی روایت. اے اللہ، دعا کا ترجمہ ہے، اللہم باعد، اے اللہ میرے اور میرے گناہوں کے درمیان فاصلہ کر دیجئے، دوری فرما دیجئے، جیسے کہ آپ نے مشرق اور مغرب کے درمیان فاصلہ کیا ہے، دوری کی ہے، یعنی مشرق اور مغرب کبھی آپس میں مل نہیں سکتے، بعد ہی رہے گا، دوری ہی رہے گی. اللہ ایسے ہی روز قیامت میرے گناہ میرے سامنے نہ آئے، میرے اور میرے گناہوں کے درمیان فاصلہ کر دیجئے کہ ان کا آمنا سامنا نہ ہو. ہر بندے کے سامنے نامہ اعمال آئے گا، ہر کوئی اپنا کردار دیکھے گا، لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرما رہے ہیں، اللہ محشر کے دن میرے اعمال نامہ آئے تو اس میں صرف نیکیاں درج ہوں، میرے گناہوں سے مجھ سے فاصلہ کر دیجئے، دوری فرما دیجئے. اللہ ہم سب کو عطا فرمائے، اور جو اہل حق ہوں گے، اہل ایمان ہوں گے، اللہ ضرور ان کے لیے ایسے اسباب مہیا فرمائیں گے، بنائیں گے کہ انشاءاللہ گناہوں سے دوری ہو جائے گی. بڑی امید ہوتی ہیں جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سنتے ہیں، احادیث سامنے سے گزرتی ہیں، بڑا یعنی ایسا لگتا ہے کہ انشاءاللہ معاملہ بڑا آسانی سے نمٹ جائے گا. بیچ میں ایک حدیث سناتا چلوں، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما، صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اچانک آپ نے ایک بات ارشاد فرمائی، ارشاد فرمانے لگے، مجھے امید ہے کہ میری امت میں سے 400,000 آدمی بلا حساب کتاب جنت میں جائیں گے. بلا حساب کتاب، یوں پوچھ نہیں ہوگی کیا کیا، کیوں کیا، کچھ نہیں. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف فرما تھے، ان کا زدنا یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت بہت بڑی امت ہے. کتنی بڑی امت ہے؟ دیکھیں آپ 1500 سال گزر گئے، یہ سب آپ کی ہی تو امت ہے، اس میں سے صرف ایمان والوں کو الگ کر لیں تو بھی بہت بڑی مقدار ہے. ایک دوسری روایت سے اندازہ لگاؤ کتنی بڑی مقدار ہوگی امت محمدیہ کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 120 صفحے بنیں گی جنت میں جانے والوں کی،
ये तो सिर्फ जन्नत में जाने वालों की 120 सफ़े बनेंगे और 80 सफ तो इस उम्मत के जन्नतियों की है। इस उम्मत की 80 हैं, बाकी सब की कितनी बड़ी तादाद। तो हज़रत अबू बकर ने अर्ज़ किया, ज़िदना या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह से दुआ फरमा दीजिए कि मजीद हो जाएं और वो खुशखबरी हमें सुना दीजिए कि अल्लाह ने और कर दिया। 4 लाख तो बहुत मुख्तसर, बहुत छोटी जमात बनती है। ज़िदना या रसूल अल्लाह, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर 4 लाख बगैर हिसाब के और इस तरह, ये दोनों हाथ मिलाए, ये दोनों हाथ मिलाए, इसको अरबी में हसिया कहते हैं और उर्दू में लब बनाना कहते हैं। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दोनों हाथ बनाए और यूं कहा, अल्लाह के एक लब और, 4 लाख बगैर हिसाब किताब के और अल्लाह दोनों हाथों से यूं भरेंगे और यूं डाल देंगे, एक लब भर कर डाल देंगे। हज़रत अबू बकर तो हज़रत अबू बकर हैं, बड़े रकीकुल कल्ब, बड़े रहम दिल। फरमाया, ज़िदना या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी और इजाफा करवा दीजिए, सभी चले जाएं और इजाफा करवा दीजिए। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वहा कज़ा, एक लब और, 4 लाख गए बगैर हिसाब किताब के, अल्लाह का ये लब, अल्लाह का मेरा और तुम्हारा नहीं है, अल्लाह का ये, तो अल्लाह का एक ये, फिर दोबारा अल्लाह के ये एक लब और, 2 लब डालेंगे अल्लाह ताला उम्मत मोहम्मदिया में से जो बगैर हिसाब किताब के जा रहे हैं। हज़रत अबू बकर हैं, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। अर्ज़ करने लगे, ज़िदना या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी और। तो हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु बैठे, उन्होंने कहा, दाना या अबा बकर, अबू बकर बस रहने दो, बस रहने दो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया, तुम्हारे पेट में क्यों दर्द हो रहा है? अगर मैं ये लब बढ़वाते चले जाऊँ, अल्लाह के नबी दुआ करते चले जाएँ, काम बनता चला जाए, तुम्हारे पेट में क्यों दर्द हो रहा है? हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने जो बात फरमाई वो भी माकूल थी। अर्ज़ करने लगे, अगर आप इस तरह दुआ करवाते चले जाएंगे तो उम्मीद, तो लोगों को उम्मीद इस कदर हो जाएगी कोई अमल ही नहीं करेगा, अमल तर्क करके बैठ जाएंगे, बस रहने दीजिए। और अगर अल्लाह चाहेगा अपनी मखलूक को जन्नत में पहुंचाना तो एक ही लब में पहुंचा देगा, इसलिए बार बार क्यों कहलवा रहे, लोगों को तो धोखा लग जाएगा। उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु जो बात कही वो भी कीमती है कि अगर अल्लाह अपनी मखलूक को जन्नत में पहुंचाना चाहेगा तो एक ही लब में पहुंचा देगा, लेकिन बार बार कहलवा कहलवा कर उम्मीद की इतनी भरमार हो जाएगी कि लोग बेअमल हो जाएंगे, इसलिए ज़्यादा मत कहलवाओ। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका उमर, उमर सही कह रहे हैं, उमर सही कह रहे हैं। तो मेरे भाइयों, पैगंबर पैगंबर हैं, सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक, वह कितने रहीम और रकीकुल कल्ब रहे होंगे, ऐसी दुआ करवा रहे हैं। तो मैं तो ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ फरमाई बड़ी बामाना है। अगर हमें याद हो जाए तो अपने नवाफिल में, अवाबीन में, तहज्जुद में, वो एक प्राइवेट मुलाकात है अल्लाह ताला से। देखो, याद रखना चाहिए, फ़र्ज़ नमाज में जब आता है बंदा तो वो एक कानूनी मुलाकात, इस तरह पढ़ना, इस तरह रुकू करना, यू करना, एक कानून है। जब आदमी नफिल पढ़ता है तो एक प्राइवेट मुलाकात है, उसमें जिस तरह चाहे अल्लाह से मांगे, जैसे चाहे रोए, जितनी लंबी चाहे किरात करे, वो तन्हाई की एक मुलाकात है। तो ये दुआएं याद करनी चाहिए, याद करके इनका माना समझना चाहिए, फिर अल्लाह से लो लगा के इनको पढ़ना चाहिए। तो देखो कितना माना खेज, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खताया, ऐ अल्लाह मेरे और मेरी गलतियों और खताया के दरमियान ऐसा फासला फरमा दीजिए जैसा आपने मशरिक और मगरिब के दरमियान फासला किया है, कल क़यामत में ये सामने ही ना आए, ये सामने ही ना आए, ऐसा कर दीजिए। देखो, मुझे रह रह के इधर उधर की बातें याद आती रहती हैं। एक और रिवायत में आया, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब सब लोग खड़े हुए होंगे मैदान महशर में, सारा मजमा है वहाँ, हज़रत आदम से लेकर आखिरी इंसान तक सभी मौजूद हैं, तो अल्लाह ताला अपने एक मखसूस बंदे को बुलाएंगे जिसके नामा अमाल में गुनाह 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 भरे हुए, कुछ नेकी भी हैं लेकिन गुनाहों का गलबा है। अल्लाह उसको फरमाएंगे और अपने कनफ में, यानी उसको ऐसे ओट में लेंगे, ऐसे बाजू में लेंगे, सारी कायनात नहीं देखेगी, सब मखलूक नहीं देखेंगे, सारे इंसान नहीं देखेंगे, अल्लाह उसको ऐसे ओट में लेगा, बगल में लेगा यूं, और फरमाएंगे, तूने फला गुनाह किया, फला खता की, फला कसूर किया, बंदा पानी पानी हुआ जा रहा है, शर्म से डूबा जा रहा है, वो इकरार करेगा, इलाहा आलमीन ये खता भी हुई, वो गुनाह भी हुआ, वो जुर्म भी हुआ, और डरता जा रहा है, पता नहीं क्या होगा क्या होगा। अल्लाह ताला फरमाएंगे, सारे गुनाह गिनवा के, मैंने तुझे दुनिया में छुपाए रखा, पर्दा डाल कर रखा, मैं ऐसे नहीं हूँ कि यहाँ तुझे जलील कर दूँ, चल जा, बख्श दिया। ये फसल है, ये बौद है वो मांगा जा रहा जो।
یہ ان دعاؤں میں یہ چیز ہے, لیکن بندہ مانگے تڑپے تو اللہ تعالیٰ اس کی پردہ پوشی فرمائیں گے. اللہم باعد بینی و بین خطایا, اللہ میرے اور میرے جرم کے درمیان فاصلہ فرما دیجئے, جیسا آپ نے فاصلہ کیا ہے مشرق اور مغرب کے درمیان کہ یہ کبھی ملتے نہیں آپس میں, دور ہی دور رہتے ہیں, ایسے مجھے اور میرے گناہوں کو دور دور کر دیجئے. دوسرا جملہ ارشاد فرمایا, اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس, اللہ مجھ کو صاف کر دیجئے جیسے کہ سفید کپڑا صاف کیا جاتا ہے, مجھے صاف کر دیجئے خطاؤں سے جیسے کہ سفید کپڑا صاف کیا جاتا ہے میل کچیل سے. سفید کا لفظ بولا, اگر رنگین کپڑا ہوتا ہے تو آدمی اتنی محنت نہیں کرتا دھلنے پر, بس پانی میں نکالا سرف میں نکالا ہو گیا, اور سفید ہوتا ہے تو جب تک داغ نظر آتا رہتا رگڑتے رہتا ہے دھوتے ہی رہتا ہے, صاف کرنے کی کوشش کرتا ہے, طرح طرح کے کیمیکل ڈالتا ہے صاف کرتا ہے. تو ایسے یہاں بھی دعا کی گئی, اے اللہ جس طرح کوئی بندہ جو نظیف التبع ہو صاف ستھری طبیعت والا ہو وہ اپنے سفید کپڑے کو صاف کرتا ہے, مولا کریم مجھ کو بھی میرے گناہوں سے صاف فرما دیجیے. اللہم نقینی, اے اللہ مجھ کو صاف کر دیجیے من الخطایا گناہوں سے, کما ینقی الثوب الابیض جیسے کہ سفید کپڑا صاف کیا جاتا ہے میل کچیل سے. یہ صفائی کیسے ہوتی ہے؟ صفائی تو بہت آسانی سے ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ اپنا رحم فرما دے کرم فرما دے بخش دیا ہو گئی صفائی, لیکن اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے لیے ایک نظام بھی رکھا ہے, ایک نظام بھی رکھا ہے کہ جو مصیبت پریشانی درد دکھ آتا ہے مومن پر یہ کفارہ ہے, یہ گویا کپڑا صاف کرنے والا کیمیکل ہے پاؤڈر ہے, یہ اس سے دھلائی ہوتی ہے. اگر سر میں درد ہو رہا ہے تو بھی گناہ جھڑ رہے ہیں, کان میں درد ہوا دانت میں درد ہوا بخار ہو گیا نزلہ ہو گیا ٹھوکر لگ گئی گناہ صاف ہو رہے ہیں, یہ نقطینی, اے اللہ مجھے صاف کر دیجئے میرے ان مسائل کو میرے گناہوں کا کفارہ بنا دیجئے. اول تو اللہ اپنے رحم اور کرم سے بغیر کسی سزا کے ہی معاف فرما دیجیے, ورنہ تو دوسرا درجہ یہ ہے الہ العالمین دنیا کے جو مسائل ہیں مصائب ہیں پریشانیاں ہیں ان کو میرے گناہوں کا کفارہ بنا دیجیے. جب اللہ کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے تو یہ سلسلہ رک جاتا ہے, روایات سے احادیث سے اس کی تائید ہوتی ہے, جب اللہ کسی بندے سے ناراض ہو جاتا ہے تو اللہ اس کا تزکیہ نہیں فرماتا, حدیث میں آیا ہوا ہے ولا یزکی, اللہ اس کا تزکیہ نہیں کرتا. تزکیہ نہ کرنے کا مطلب یہ کہ پھر اس کی جو سیئات ہیں وہ جمع رہتی ہیں, اس کی وجہ سے اس کی سیئات گھٹ مصائب کی وجہ سے پریشانی کی وجہ سے سیئات ختم نہیں ہو رہی ہیں, لیکن جب اللہ کسی مومن بندے سے خوش رہتا ہے تو ان مصائب کو پریشانیوں کو الجھنوں کو اس کی سیئات کا گناہوں کا کفارہ بنا دیتا ہے. بہت پہلے میں نے آپ کو ایک روایت سنائی ہوگی, کانٹا چوبے تو گناہ معاف ہوتا ہے ٹھوکر لگے تو گناہ معاف ہوتا ہے, یہ تو بڑی چیزیں ہیں. ترمذی شریف میں ایک روایت ہے پیغمبر نے ارشاد فرمایا اگر کوئی مومن بندہ اپنا کوئی سامان دائیں جیب میں رکھے مثلاً پھر بوقت ضرورت اس کو یاد آئے میری فلاں چیز اور بھول ایسے اس نے بائیں جیب میں ہاتھ ڈالا اور وہاں وہ چیز ہے نہیں رکھی تو اس نے دائیں طرف, ادھر نہ ہونے پر جو اس کو ایک صدمہ لگا اور پھر یوں ہاتھ گھما کر یہاں آیا یہاں مل گئی, اس صدمے پر بھی اللہ اس کے گناہ معاف فرماتا ہے. یہ کوئی صدمہ ہے؟ سیکنڈ کا معاملہ ہے کہ بھول ایسے ادھر ہاتھ گیا نہیں ہے ادھر ڈالا تو ادھر مل گئی وہ چیز, اس صدمے پر بھی اللہ اس کے گناہوں کا کفارہ فرماتا ہے. یہ مومن کے ساتھ کرم, اس لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا امتی ہادی امت مرحومت, میری امت تو رحم کی ہوئی امت ہے, میری امت تو رحم کی ہوئی امت ہے. وہ رحم کی ہوئی اس طرح کہ سابقہ امتوں کے ساتھ اللہ کا یہ معاملہ نہیں تھا, ان کی سیاد جمع رہتی تھی ان چیزوں سے کفارہ نہیں بنتا تھا, اس امت کے ساتھ اللہ کا یہ معاملہ ہے کہ ان مصیبتوں کو پریشانیوں کو گناہوں کا کفارہ بنا دیتا ہے, اس طرح اس امت پر رحم ہوتا ہے. اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تو حجت اللہ البالغہ کے حوالے سے مفتی سعید صاحب دامت برکاتہم نے یہ حدیث نقل کی ہے, حجت اللہ البالغہ میں شاہ ولی اللہ نے نقل کی ہے کہ اس امت کے مومن بندوں اور بندیوں میں بہت کم ایسے لوگ ہوں گے جن کے مسائل قبر تک بھی باقی رہیں. شاہ ولی اللہ بہت بڑی چیز ہیں, ہم نہیں جب سمجھیں گے علماء کرام سمجھیں گے, ہندوستان میں جو حدیث کا علم ہے یہ ان کی برکت ہے. تو وہ فرما رہے ہیں کہ احادیث سے تائید ہوتی ہے کہ اس امت کے مومن بندوں اور بندیوں کے لیے اللہ کے یہ انعام ہے, مرنے سے پہلے پہلے ان کے گناہوں کا کفارہ کر دیا جائے گا, بہت کم ایسے ہوں گے جو اپنی الجھنوں کے ساتھ قبر میں جائیں گے, یہی اللہ تعالیٰ نمٹا دے گا. تو یہ دعا مانگی گئی, اللہم نقینی من الخطایا, اے اللہ مجھے صاف کر دیجئے گناہوں سے, کما ینقی الثوب الابیض جیسے سفید کپڑا صاف کیا جاتا ہے میل کچیل سے. یہ دو جملے ہوئے دعا کے. تیسرا جملہ, اللہم اغسل خطایا بالماء والثلج والبرد, اے اللہ
मेरे गुनाह को धुल दीजिए पानी से, बर्फ से, ओलों से, अल्लाह मेरे गुनाहों को धुल दीजिए, साफ कर दीजिए। फिर इसमें पानी का तस्किरा भी, बर्फ़ का तस्किरा भी, ओले का तस्किरा भी, ये मुबालगा। जब कोई चीज़ बहुत चिपकू होती है, छूटती नहीं है, तो बर्फ़ रगड़ा जाता है या ओला लगाया जाता है, ओला जो आसमान से गिरता है वो बहुत मुअसर होता है मैल छुड़ाने में। ये हमारे शारहीन और मुहद्दिसीन जो हैं उन्होंने ये वजाहत की है कि ओले का और बर्फ़ का तस्किरा इसलिए है कि वो मैल छुड़ाने में बड़ा मुअसर है। इसलिए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह पानी से भी धुल दीजिए, अगर कोई गुनाह ऐसा चिपकू है जो छूट नहीं रहा तो बर्फ़ से धुल दीजिए, मुबालगा मुबालगतन फरमाया। लेकिन सूफिया किराम ने एक दूसरी वजाहत की है, वो फरमाते हैं कि जब बंदा गुनाह करता है तो गुनाह हो गया, लेकिन उसकी नहूसत से एक बेचैनी, एक जलन उसको लग जाती है, ज़िंदगी का सुकून ख़त्म हो जाता है। चूँकि गुनाह सबब है किसका? आग का। गुनाह सबब है आग का, और आग में बेचैनी बेचैनी, जलन ही जलन है, तो उसका कुछ ना कुछ असर यहाँ लगता है। जब मोमिन गुनाह करता है तो बेचैन हो गई तबीयत, उखड़ गई, जी नहीं लगता कारोबार में, तबीयत नहीं लगती कहीं भी, उचाट सी तबीयत हो गई है। इसलिए फरमाया गया, ऐ अल्लाह गुनाह करके जो मैंने अपनी तबीयत में जलन पैदा की है, बर्फ़ से उसको ठंडा कर दीजिए, गुनाह धुल भी दीजिए, बर्फ़ और ओले से मेरी उस जलन को ख़त्म भी कर दीजिए। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब जो आया हुआ है, ये उसका मफ़हूम मुखालिफ है। ज़िक्र से इत्मीनान मिलता है, सुकून मिलता है, गुनाहों से जलन पैदा हो जाती है। मौलाए करीम गुनाह कर करके मैंने अपनी तबीयत में एक जलन पैदा की है, बेचैनी पैदा की है, पानी से धुल दीजिए और बर्फ़ से ठंडक अता कर दीजिए। ये सूफ़ाए किराम ने इसका तर्जमा किया है। ये एक रिवायत हुई, ये एक दुआ हुई, अल्लाहुम्मा बाइद वाली याद कर लेनी चाहिए। एक दूसरी दुआ देख लीजिए, हज़रत अली से रिवायत है, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा काम इलस्सला, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज के लिए खड़े होते, और एक रिवायत में कान इदफ्तताहस्सला, जब नमाज का आगाज़ फरमाते, शुरू फरमाते, कब्बरा तो अल्लाह अकबर कहते, तकबीर तहरीमा जिसको कहते हैं, तो अल्लाह अकबर कहते, उसके बाद ये तवील दुआ पढ़ते। ये लंबी दुआ है, आप गौर करेंगे, वज्जहतु वज्ही लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध हनीफ़ा वमा अना मिनल मुश्रिकीन, इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ला शरीका लहु व बिज़ालिका उमिर्त व अना मिनल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अंतल मलिक ला इलाहा इल्ला अंत, अंत रब्बी व अना अब्दुक, ज़लमतु नफ़्सी व अतरफ़्तु बिज़म्बी फ़ग़फ़िर ली ज़ुनूबी जमीअ, إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. إتلي لمبي دعاء ظاهر بات ہے، فرض نماز میں اگر امام اس کو پڑھے گا تو نماز طویل ہو جائے گی، इसलिए करीना है कि ये नवाफिल के लिए, तहज्जुद के लिए है। और हज़रत अली का बयान नसई शरीफ में मौजूद है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातुल लैल रात की नमाज में इसको पढ़ते थे। और इमाम मुस्लिम अलैहि रहमा ने भी इस हदीस को बाबुत तहज्जुद में ही नकल किया है, जो खुद एक इशारा है कि तहज्जुद में पढ़ी जाने वाली ये दुआ है। लेकिन बहरहाल मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूँ कि अइमा पर ये आप हरफ न लगाएं। क्या वजह है कि कोई इमाम कोई राय कायम करता है, दूसरा इमाम दूसरी राय कायम करता है, तीसरी राय कायम करता है। उसकी वजह यह है कि रिवायात मुख्तलिफ हैं, किसी रिवायत में ये दुआ है, किसी रिवायत में वो दुआ है, कि एक तीसरी रिवायत में वो दुआ जो मैंने सुबहानकल्ला के नाम से आपको सुनाई है, ये सब रिवायात में आया हुआ है। अब इमामों ने अपने अपने ख्याल से तयन की कि कौन सी बेहतर है, उसके पीछे दलाइल जमा किए, हज़रत इमाम आज़म की राय मैंने आपको सुनाई है। इस दुआ का तर्जमा देखें, जब हुजूर नमाज शुरू फरमाते तो ये दुआ पढ़ते तकबीर के बाद, वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध, मैंने अपना रुख उस अल्लाह की तरफ फेर लिया जो आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है। मैं दुकान में था, कारोबार में था, बच्चों में था, बीवी में था, उलझनों में था, सब चीज़ को छोड़कर अल्लाह के सामने आकर खड़ा हो गया और अल्लाहु अकबर कह के नियत बांधी, तो अपना रुख मैंने अल्लाह की तरफ फेरा। वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध, मैंने अपना चेहरा फेर लिया उस अल्लाह की तरफ जिसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को, हनीफन यकसु होकर, पूरा ध्यान अल्लाह की तरफ लगाकर, या दूसरे दीनों से अलग होकर इस दीन में मैं दाखिल हुआ। वमा अना मिनल मुश्रिकीन, और मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूँ। ये दुआ हुजूर की चल रही है। इन सलाती, यकीनन मेरा नमाज पढ़ना,
मेरा हज करना, मेरा ज़िंदा रहना, मेरा मरना लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब उस अल्लाह के लिए जो तमाम जहाँ का पालने वाला है। अब अगर अहले लिसान हो नमाज पढ़ने वाले, इन दुआओं को दोहराएं तो कितना लुत्फ आएगा, लेकिन हम अहले लिसान में से नहीं, उसको याद करने का काम होता है, लेकिन कितना यानी कहिए कितनी आजिज़ी है, सरापा हिज्ज़ है इसमें कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह अल्लाह से मांग रहे हैं। वो भी दाली का उमिर ला शरीक लहु, पीछे रह गए, ला शरीक लहु, अल्लाह का कोई साजी नहीं, मुझे इसी का हुक्म दिया गया यानी तौहीद का, मुझे हुक्म दिया गया कि मैं शिर्क न करूँ। व अन मिनल मुस्लिमीन, और मैं मुसलमानों में से एक हूँ। व अन अव्वलुल मुस्लिमीन, ये दुरुस्त नहीं। फुकाहे किराम ने देखो एक एक लफ्ज़ पर बहस की है, व अन अव्वलुल मुस्लिमीन कहना ये दुआ पढ़ते हुए दुरुस्त नहीं, इसका मतलब होगा मैं मुसलमानों में सबसे पहला हूँ, तो झूठ है। 1400 साल गुजर चुके हैं, कितने सारे मुसलमान हैं, तो अव्वलुल मुस्लिमीन नहीं, वह अन मिनल मुस्लिमीन, बेशुमार मुसलमान हैं, अल्लाह मैं भी उनमें से एक हूँ। अल्लाहुम्मा अंतल मलिक, अल्लाह तू ही बादशाह है, सारा जहाँ का मुख्तार कुल तू ही है, ला इलाहा इल्ला अंत, तेरा अलावा कोई लायक इबादत नहीं, अंत रब्बी, तू मेरा रब है, वह अन अब्दुक, मैं तेरा बंदा हूँ। इन दो लफ्ज़ों में ही गौर करो कैसी कैसी बात रख दी गई, ला इलाहा इल्ला अंत रब्बी व अन अब्दुक, सारा सारा दीन रख दिया, अपनी सारी अपना सारा दिल खोल कर रख दिए, यूँ कह दीजिए अंत रब्बी व अन अब्दुक, अल्लाह तू मेरा रब है, मैं तेरा बंदा हूँ। अब रब को अपने बंदे के साथ क्या मामला करना चाहिए, अल्लाह वो कर दीजिए। एक गुलाम को कैसे मुतवाज़ होना चाहिए, मैं ऐसे मुतवाज़ हो रहा हूँ, अंत रब्बी व अन अब्दुक। ज़लम तो नफसी, मैंने बहुत जुल्म किया है, वह तरफ तो भी ज़म्बी, मैं अपने गुनाहों का एतराफ़ करता हूँ। मुझे आप बताइए, अगर आप अपनी मादरी ज़बान में नमाज के बाद इस तरह अल्लाह के सामने एतराफ़ करेंगे तो अल्लाह को रहम नहीं आएगा, अल्लाह को तरस नहीं आएगा। अल्लाह की तो शान मग़फ़िरत को अगर बयान किया जाए तो घंटों चाहिए। अल्लाह ताला तो इरशाद फरमाते, इब्न आदम लव बलगत जुनूबू का अनान समा सुमस्तगफर तनी गफर तो लका वला उबाली, ए इंसान तो गुनाह करते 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 तह लगा दे आसमान की छत तक, और एक मरतबा फिर तवज्जो से यूँ कह दे अल्लाह गुनाह हो गया माफ़ फरमा दीजिए, मैं सभी माफ़ कर दूंगा। उसकी उसकी शान को कौन पहुंचेगा, कौन पहुंच सकता है, नहीं पहुंच सकता। अगर बंदा तन्हाई में अपनी मादरी जबान में ऐसा एतराफ़ करेगा तो अल्लाह हर किस ऐसा नहीं हो सकता कि माफ़ न करे, ज़रूर माफ़ कर देंगे। हदीस कुदसी में आया हुआ है कि बंदा हाथ उठाकर यूँ कहता है अल्लाहुम्मा, अभी इग़फ़िरली नहीं कहना पाता, अल्लाहुम्मग़फ़िरली, अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा दे, अभी सिर्फ इतना कहता है अल्लाहुम्मा, तो अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है क्या इसको ये मालूम है इसका कोई अल्लाह है, इसका कोई रब है जो माफ़ करता है, तुम गवाह रहो मैंने माफ़ कर दिया। इग़फ़िरली कहने से पहले अभी बंदा इरादा ही कर रहा है, अल्लाहुम्मा कह रहा है, अल्लाह ने इस दरमियान में ये सब तफ़सीर फरिश्तों से कर भी दिया और माफ़ी का ऐलान कर दिया अल्लाहुम्मग़फ़िरली। तो अगर बंदा सरापा डूब जाए आजीज़ी में इंकिसारी में और अपनी मादरी ज़बान में इस तरह अल्लाह से मांग ले तो अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि इंशाल्लाह बेड़ा पार हो जाएगा। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो दुआ मांग रहे हैं ये हमारी और आपकी तालीम के लिए है। पैगंबर को हरगिज़ ये सब कसूर की माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं थी, अल्लाह ने उनके अगले और पिछले सब माफ़ कर रखे हैं, लेकिन वो हमारी आपकी तालीम के लिए उम्मत को सिखाने के लिए इस तरह मांगो, ये कलिमात हुज़ूर ने पढ़े हैं। तो इरशाद फरमाया ज़लम तो नफसी, मैंने जुल्म किया अपने ऊपर, वाअतरफ तो भी ज़म्बी, मैं अपने गुनाहों का एतराफ़ करता हूँ, फ़ग़फ़िरली ज़ुनूबी जमीआ, अल्लाह मेरी सारी ख़ताया ही माफ़ कर दीजिए, सगाइर भी कबाइर भी सब माफ़ फरमा दीजिए। इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्ला अंता, अल्लाह हम आपसे क्यों मांगते हैं, क्या आपके अलावा कोई माफ़ करने वाला भी तो नहीं। इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूब, गुनाहों को आपके अलावा और कौन बख्शेगा, अल्लाह हम आपसे इसलिए दुआ करते हैं। वहदिनी लिअहसनिल अख़लाक़, सफाई भी हो गई, अल्लाह मेरी रहनुमाई कर दीजिए अच्छे अख़लाक़ की तरफ, मुझे सवार भी सवार दीजिए, तस्किया भी कर दीजिए और मुझे मुज़य्यन कर दीजिए अखलाक हसना से। वहदिनी लिअहसनिल अख़लाक़ ला यहदी लिअहसनिहा इल्ला अन, अच्छे अख़लाक़ की आप ही रहबरी कर सकते हैं, रहनुमाई कर सकते हैं, आपके अलावा कौन हमारी फितरत में हमारी तबीयत में अच्छे अख़लाक़ को डाल सकता है, आप ही डाल सकते हैं। वसरिफ़ अन्नी सैयअहा, अल्लाह मुझसे फेर दीजिए, दूर कर दीजिए मेरे बुरे अख़लाक़ को, बद अख़लाक़ी को। ला यसरिफ़ अन्नी सैयअहा इल्ला अंता, मुझसे मेरे अखलाक रजीला को बुरे अखलाक को तेरा अलावा कोई नहीं फेर सकता। लब्बैक व सअदैक इलाहल आलमीन, मैं हाजिर हूँ बार बार हाजिर हूँ, मौज़िन आवाज़ लगाता है मैं घर में आ गया हूँ तेरे, लब्बैक व सअदैक वल खैरु कुल्लुहु फी यदैक, सारी भलाई तेरे हाथ में तेरे कब्ज़े में है। वश्शर्रु लैस इलैक, वश्शर्रु लैस इलैक,
किसी बुराई के जरिए तुझ तक नहीं पहुंचा जा सकता। वशर्रु लैसा इलैक का तर्जमा, कोई गुनाह करके बुराई करके कोई बंदा तुझ तक नहीं पहुंच सकता, नेकी के रास्ते से अच्छे अखलाक के जरिए तुझ तक पहुंचा जाता है। अना बिक, मैं तुझ पर भरोसा करता हूँ, वह इलैक और तेरी तरफ लौटता हूँ। ये सब इनके फ़ैल महजूफ हैं, उलमाए किराम समझेंगे इशारों में। तबारकता व तआला, अल्लाह तू बहुत बाबरकत है, बहुत बुलंद है। अस्तग़फिरु का, मैं तुझसे मगफरत मांगता हूँ। व अतूबु इलैक, तेरी तरफ रुजू करता हूँ। आप गौर करें, इतनी लंबी दुआ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं तो ये फ़र्ज़ नमाज़ों में नहीं है। इसलिए हज़रत इमाम आज़म की राय ये हुई कि इनको नवाफिल में पढ़े, और पढ़नी ही चाहिए। मैं बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ, जो ज़रा सभी इल्म वाले हैं, जो माना को समझते हैं, इन दुआओं को याद करें और पढ़ें अवाबीन में, तहज्जुद में। और दिल कभी तो भर आता है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलिमात में और आपके जुमलों में, जो नूर हो सकता है वो मेरे और आपके लफ्ज़ों में नहीं होगा। और उनको वर्द के तौर पर दोहराने में भी बरकतें हैं। अल्लाह को अपने हबीब से भी मोहब्बत है, आपके कलिमात से भी मोहब्बत है। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं मांगी हैं वो तो ज़रूर कबूलियत के ज़्यादा करीब हैं, इसलिए हम सबको उनका एहतमाम करना चाहिए। एक रिवायत और पढ़ता हूँ, तर्जमा करता हूँ, फिर मैं अपनी और आपकी सआदत समझता हूँ कि हमारी मजलिस में हज़रत मुफ्ती साहब दामत बरकातुहुम तशरीफ़ फरमाएं। इंशाल्लाह वो भी अपने वाद और नसीहत से हमें नवाजेंगे। وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة قال سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك رواه الترمذي وأبو داود। ये वो हदीस है जिसमें वो दुआ मनकूल है जो हम पढ़ते रहते हैं, हज़रत आयशा رضي الله عنها से मनकूल है। कहती हैं कि رسول الله صلى الله عليه وسلم जब नमाज का आगाज़ फरमाते, जब नमाज शुरू फरमाते तो ये पढ़ते, سبحانك اللهم وبحمدك, ए अल्लाह तेरी ज़ात पाक है, तू बेऐब है, जिसको हम उर्दू में कहते हैं, तेरे अंदर कोई ऐब नहीं, कोई कसूर नहीं। वह भी हमदिक, और हम तेरी तारीफ़ करते हैं, ए अल्लाह हम तेरी तस्बीह बयान करते हैं, पाकी बयान करते हैं, तेरी तारीफ़ करते हैं। तबारक इस्मुका, तेरा नाम बड़ी बरकतों वाला है। तबारक इस्मुका, तेरा नाम बड़ी बरकत वाला है। वह तआला जद्दुक, तेरी बुजुर्गी बहुत इंतहा को पहुँची हुई, बड़ा होना। तआला जद्दुक, वला इलाहा गैरु, तेरा अलावा कोई लायक इबादत नहीं। ये कलमा वो है जो हम पढ़ते हैं, ये वो दुआ है जो तकबीर तहरीमा के बाद हम पढ़ते हैं। मैंने उसका तर्जमा अर्ज़ कर दिया ताकि साथियों के जहन में आ जाए। असल जो मसला हुआ सिर्फ इतना है कि तकबीर तहरीमा के बाद सूरह फातिहा से पहले कोई जिक्र है या नहीं, तो हज़रत इमाम मालिक अलैहि रहमा की राय एक दरमियान में कोई जिक्र नहीं है, इधर तकबीर तहरीमा, उधर फौरन बाद सूरह फातिहा। बाकी तीन इमामों के नज़दीक जिक्र मसनून है, हमारे यहाँ ये है सुबहानकल्लाहुम्मा, बाकी इमाम के नज़दीक वो भी और ये भी, दोनों पढ़ने दुरुस्त होते हैं। अल्लाह ताला हम सबको सही तौर पर दीन समझने और अमल की तौफीक और सआदत अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं बहुत